हेल्थ इन्फो न्यूज के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी हर आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें। कफ सिरप में जो अभी कुछ फॉर्मूलेज हैं जो डब्ल्यूएचओ ने बैन किए हैं, लाइमलाइट में आए हैं। कफ सिरप के बारे में मैं ये बताना चाहूँगी कि कफ सिरप बहुत तरह के होते हैं, डिफरेंट कॉम्बिनेशंस आते हैं। पहली चीज़ तो ये कि हर तरह का कॉम्बिनेशन जो होता है सेफ नहीं होता है। अगर किसी को ड्राई कफ है तो उसका डिफरेंट फार्मूला होता है कफ सिरप का, जो हम एडवाइस करते हैं एज अ डॉक्टर। और अगर वेट कफ है जिसमें स्पूटम निकल रहा है तो उसमें डिफरेंट फार्मूला एडवाइस करते हैं। समझने की ये ज़रूरत है कि खुद बिल्कुल भी सेल्फ मेडिकेशन ना करें, अपने आप ही कोई भी कफ सिरप उठा के ना पिएं, क्योंकि कफ सिरप ऐसा है कि डिफरेंट कॉम्बिनेशन का असर अलग तरीके से हो सकता है। बच्चों में खास करके ध्यान देने वाली बात है कि जो हम एडल्ट्स में कफ सिरप यूज़ करते हैं, सारे कफ सिरप जो है बच्चों में रेप्लिकेट नहीं कर सकते, उनको उनके लिए यूज़ नहीं कर सकते। तो बिल्कुल अगर आप अपने बच्चे को कोई भी कफ सिरप दे रहे हैं तो एक तो ओवर द काउंटर खरीद के ना दें, आप किसी डॉक्टर की सलाह से ही दें कफ सिरप। हमेशा कफ सिरप की ज़रूरत नहीं पड़ती है बच्चों को, कभी-कभी सिर्फ सिंपल एंटी एलर्जी से भी बेनिफिट हो जाता है बच्चों को। और रिक्वायर्ड है या नहीं ये डॉक्टरी सलाह से ही स्टार्ट करें बच्चों को। हेल्थ इन्फो न्यूज के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी हर आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें।